एक बार की बात है, एक पेड़ पर एक चिड़िया अपने छोटे छोटे बच्चों के साथ रहती थी। वो बच्चे अभी बहुत छोटे थे और अच्छे से उड़ नहीं सकते थे, इसलिए चिड़िया अपने बच्चों के लिए रोज खाना लाया करती थी। एक दिन वो चिड़िया मर गई और बच्चे भूख से तड़पने लगे और चींची करने लगे। तभी आसमान में उड़ते एक कबूतर की नजर उन बच्चों पर पड़ी और वो उनके पास आया और उनके रोने की वजह पूछी। सारी बात सुनकर कबूतर को बच्चों पर दया आ गई। अब से रोज वो कबूतर उनके लिए खाना लाने लगा और कुछ ही दिनों में वो बच्चे बड़े हो गए और उड़ने लग गए। अब वो बच्चे अपना खाना खुद लाने लगे और कबूतर का धन्यवाद किया।